अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको ऐसा टोटका बताने लगी हूँ कि जिससे सर्दियों की खांसी जो है वो दूर हो जाएगी और अगर पुरानी भी खांसी है तो वो भी खत्म हो जाएगी। आप ये बनाकर बच्चों को भी दे सकते हैं और बड़े भी यूज कर सकते हैं। ये बहुत नेचुरल और हर्बल टोटका है। सबसे पहले मैंने अदरक का थोड़ा सा पीस लिया है, उसको मैं अब क्रश कर रही हूँ। थोड़ा सा पीस लिया है मैंने, उसको क्रश कर रही हूँ। अदरक को क्रश करने के बाद मैं इसका अरक निकाल लूंगी, जो इसका पानी होगा उसको हाथ की मदद से निकाल लूंगी। आप अगर चाहें तो अदरक को सिलबट्टे पे भी कूट सकते हैं और उस तरह से उसका पानी भी निकाल सकते हैं। मैंने इसको क्रश किया है तो क्रश करके मैं इसका पानी निकाल रही हूँ। ये देखें, इसका पानी अब निकल आएगा। थोड़ा सा हमने 2-3 कतरे यूज़ करना है इसका पानी। अदरक का पानी मैंने निकाल लिया है, अब इसको एक साइड पे रख दूंगी। अब मैं लेने लगी हूँ शहद। ये मैंने शहद ली है, आप किसी भी स्टोर से कहीं से भी शहद ले सकते हैं। मेक श्योर कि जो शहद है वो असली हो। यहाँ पर जी शहद को ओपन कर लेंगे। अब मैं एक चम्मच लूंगी और इसमें डाल दूंगी 1 चम्मच शहद। हमने 1 चम्मच शहद यूज़ करनी है यहाँ पे। 1 चम्मच शहद मैंने ले लिए। अब ये जो पानी है अदरक का, इसको मैं शामिल कर दूंगी शहद में। अदरक का पानी जो है हमने सिर्फ 2-3 ड्रॉप ही लेने हैं, इससे ज़्यादा नहीं लेंगे। इसको शहद में डाल दूंगी मैं। अदरक का पानी जो है मैंने शहद में शामिल कर दिया है। अब इसको फिंगर की मदद से आप मिक्स कर सकते हैं या इसी तरह से आप पी लें। 1 चम्मच दिन में और 1 चम्मच रात को अगर आप पियेंगे तो आपकी खांसी जो है फ़ौरन दूर हो जाएगी। आप भी मेरा ये टोटका घर में ज़रूर आजमाइएगा और मुझे बताइएगा कि आपको ये किस तरह का लगा है। उम्मीद करती हूँ मेरी आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर करना ना भूलिएगा। जज़ाकल्लाह खैरन कसीरा।